अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, खुशामदीद कहता हूँ अपने यूट्यूब चैनल फ़ज़ल अमीन ऑटो में। और एक नई वीडियो के साथ हाज़िर खिदमत है। आज इसका काम करेंगे मेंटेनेंस वगैरह। और आपसे एक छोटी सी गुजारिश है, बराए मेहरबानी चैनल को लाइक करें, ज़रूर सब्सक्राइब करें, शेयर किया करें ताकि और लोग भी इससे मुस्तफ़ीद हो। तो बात हो रही थी सुज़ुकी वेक्सार की, और 2012 मॉडल, और तकरीबन चला हुआ है 70,000 किलोमीटर अब तक, और काफ़ी एक अच्छी कंडीशन में है गाड़ी। तो कार कस्टमर का कहना था कि मैंने इसको मेंटेन या ट्यूनिंग वगैरह काफ़ी अरसे से की नहीं, और इशू क्या है, इसमें प्रॉब्लम क्या आ रहा है कि चलते हुए जो है झटके लेना और बार बार बंद होना गाड़ी का। तो ये इशू है। ये आप देख सकते हैं, फ्यूल पंप हमने खोला हुआ है, फ्यूल टैंक, और ये कंटेमिनेटेड और कचरा गंदगी वगैरह आप देख सकते हैं। फ्यूल टैंक में जंग आ जाता है। जो पार्टीशन लगा हुआ है फ्यूल फिल्टर के लिए, उसमें भी काफ़ी जंग वगैरह है। तो ज़ाहिरी बात है कार्बोरेटर के जेट में, ये आप देख सकते हैं, ये पार्टीशन में नीचे जो नज़र आ रहा है पूरे का पूरा जो कचरा है, तो उसको साफ़ किया बिल्कुल बराबर। स्ट्रेनर जो लगा होता है फ्यूल फिल्टर, उसको साफ़ किया, फ्यूल पंप की सफाई की, फ्यूल टैंक को बिल्कुल क्लियर किया, और अभी इसको दोबारा से फिट करा रहे हैं फ्यूल पंप को। और ट्यूनिंग भी इसकी कराएंगे, क्योंकि कार कस्टमर का कहना है कि इसमें काम बिल्कुल तकरीबन मैंने किया ही नहीं, तो तभी इशू आ रहा है चलते हुए बार बार बंद होना और झटके लेना। तो ट्यूनिंग तो चाहिए टाइम टू टाइम मेंटेन रखने के लिए, और पेट्रोल कंडीशन में है, काफ़ी अच्छी कंडीशन में है। तो इसकी टेपट कराएंगे, वाल्व क्लियरनेस जो है, और स्पार्क प्लग वगैरह उसकी सफाई, कार्बोरेटर की बाहर से जो है स्प्रे के ज़रिए। तो अभी आप देख सकते हैं वाल कवर खोला हुआ है, और क्लियरनेस कराएंगे टेपट, लेकिन वो भी इंजन को ठंडा करना पड़ेगा तभी जो है। गर्म कंडीशन में बिल्कुल भी नहीं, इंजन को ठंडा करना पड़ता है वाल क्लियरनेस के लिए और टेपट को बराबर रखने के लिए। तो अभी फिलर गेज के ज़रिए टेपट कर रहे हैं, इनटेक और एग्ज़ॉस्ट जो वाल्व हैं उसको बराबर कर रहे हैं, और रोटर वगैरह जो है डिस्ट्रीब्यूटर रोटर, उसकी भी सफाई करेंगे। जो कैप लगा हुआ है जिसमें प्लग कार्ड लगे होते हैं उसकी सफाई, और ये स्पार्क प्लग की कैप हो रही है, साफ़ किया इसको बिल्कुल, क्योंकि काफ़ी अरसे से इसमें कुछ काम हुआ ही नहीं। और ये आप देख सकते हैं क्लस्टर मीटर तकरीबन 70,000 लगभग इस तरह चला हुआ है टोटल गाड़ी। तो बिल्कुल काम हुआ नहीं, तभी जो है ये इशू आ रहा है। टाइम टू टाइम जो है इस पर ध्यान देना चाहिए, इंजन ऑयल और फ़िल्टर वगैरह, ये आप देख सकते हैं। इसकी ब्रेक ऑयल वगैरह, रेडिएटर में पानी जो है उसको चेक करना, कमी हो तो टॉपअप करना, ये ज़रूरी चीज़ें। और फिर गाड़ी में कोई भी ट्रबल वगैरह या मसले का सवाल ही पैदा नहीं होता कि पैदा हो सके। तो इसको क्लियर करा रहे हैं काम करके सारा, और स्टार्ट किया अभी एसी के साथ और बगैर एसी के साथ। अभी इसको एक्सेसरीज़ थी वो सारे इंस्टॉल कर लिए, सेटिंग, और बेहतरीन एयर फ्यूल मिक्सर जो है उसको बराबर किया। गाड़ी स्टार्ट कंडीशन में बहुत ही बेहतरीन, साउंड बिल्कुल खामोश। और जो मसले मसाइल थे कचरे की वजह से जो फ्यूल टैंक में हुआ था, नमी की वजह से होता है अक्सर। अभी ट्राई कर रहे हैं इसको, रोड टेस्ट के लिए जा रहे हैं।